अस्सलाम वालेकुम। मैं यूट्यूबर नाहीद आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग अच्छे होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। तो मैं बनाने लगी थी पुलाव और मॉर्निंग टाइम है तो मैंने नाश्ता जो है वो लाइट सा किया था। तो मैंने कहा चलो पुलाव बना लूँगी जल्दी। और ये मैंने गोश्त जो है वो बॉयल कर लिया है। गोश्त तो मैंने अपनी तरफ से ज़्यादा ही निकाला था, लेकिन चर्बी बहुत ज़्यादा जब साफ़ किया तो निकली। तो मैंने कहा अब टाइम लगेगा मेल्ट होने में, अगर दोबारा निकालो तो इसी को मैं डाल लेती हूँ। तो फिर मैंने इसी डालकर बना लिए पुलाव। और ये मसाला इस तरफ रेडी हो चुका है और इसमें रेडनेस जो सी आ रही है, मैंने इसमें बिरयानी मसाला डाला है। तो मैं थोड़ा सा डालती हूँ, ज़्यादा नहीं डालती। और ये देखें इसमें मैंने अब गोश्त डाल दिया है और मसालों में मैंने इसमें ज़ीरा डाला, नमक और मिर्च डाली है। उसके अलावा मैंने बिरयानी मसाला जो है वो डाला है। और इसके बाद मैंने ये गोश्त इसमें डालकर अच्छे से इसे मैं कर रही हूँ फ्राई। और फ्राई होने के बाद अब इसमें पानी डाल दूँगी। तो चावल जो है मैंने 1 घंटा पहले ही भिगो कर रखे हुए थे। चावल हम जितनी देर पहले भिगोएं उतने ही अच्छे बनते हैं। और पानी जो है फिर आपको इतना ज़्यादा नहीं डालना पड़ता, क्योंकि जो से चावल और नरम हुए होते हैं तो पानी फिर हमने 1 गिलास ही ज़्यादा डालना होता है। जैसे 2 गिलास चावल हों तो फिर मैं इसमें 3 गिलास पानी डालती हूँ। और ये देखिए हो चुका है फ्राई, तो आप मैं इसमें पानी डाल दूँगी। पकना शुरू हो चुका था तो मैंने इसमें चावल डाल दिए हैं। और चावल डालने के बाद मैं इसे अच्छे से हिला रही हूँ। हमेशा जब भी मैं चावल बनाती हूँ तो मैं ये चम्मच ही इस्तेमाल करती हूँ कि इससे चावल जो से वो टूटते नहीं हैं और बहुत ही मज़े के बनते हैं चावल। तो लंबे लंबे चावल बनते हैं। और ये देखिए अब मैंने दम पे रख दिया है, इसमें थोड़ा सा पानी है। तो अब मैं इसको दम पे रखते हुए जो सी आँच वो ज़्यादा धीमी नहीं करूँगी, क्योंकि इसमें हल्का सा पानी है। तो इसलिए फिर मैं इसे थोड़ा सा आँच को थोड़ा सा रखूँगी, यानी कि मीडियम में ही मैं इसे दम पे रखूँगी। और मैंने अब इसमें ज़र्दा का कलर जो है वो पानी में मिक्स करके वो डाल दिया है। और इसे मैं तकरीबन 5 से 8 मिनट के लिए दम पे रखूँगी, क्योंकि चावल गल ही चुके हैं, तकरीबन थोड़ा सा ही रहते हैं। और ये देखिए चावल बन के तैयार हो चुके हैं। बहुत ही मज़े के चावल बने हैं, खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो इसको मैं अब आहिस्ता से ही हिला रही हूँ ताकि टूट ना जाए। गर्म चावल होते हैं तो टूट बहुत जल्दी जाते हैं, तो इसलिए आहिस्ता आहिस्ता ही हिलाना चाहिए। और वैसे भी ये उनसे चम्मच से इससे हिलाएं तो चावल नहीं टूटते। मैं आपको क्लोज़ करके दिखाती हूँ, देखिए कितने मज़े के बने हैं। और अब टाइम हो चुका है चाय का। तो मैंने तकरीबन सारा काम कर लिया था, किचन साफ़ कर लिया था, लेकिन चूल्हा जो है वो साफ़ करने वाला रहता है अभी। तो मैंने कहा चलो चाय बना लेती हूँ। बर्तन वगैरह मैंने वॉश कर लिए थे, तो अब मैं अपने लिए चाय बना रही हूँ। तो चाय जो सी वो मैं खाने के बाद पीती हूँ ज़रूर, लेकिन ये है कि अब मैं टाइम जो सा बर्तन वगैरह धोकर पी लेती हूँ। ज़रा इजी होता है पीना, अगर आप काम रहता हो तो फिर चाय पीने का मज़ा नहीं आता। तो अब टाइम हो चुका है 3 o'clock। तो अब बच्चे जो से हैं उनके लिए मैंने बनाई है सवैयाँ, क्योंकि फिर वो पुलाव जब खाते हैं, कोई भी गोश्त वो खाएँ या पुलाव खाएँ गोश्त वाला, या वैसे भी सिंपल गोश्त भी आपने खाया हो तो दिल करता है उसके बाद कुछ मीठा खाने को। तो मैंने फिर सोचा कि चलो बना लेती हूँ, मैं सवैयाँ बना लेती हूँ। तो मैंने सवैयाँ बनाई है, इसमें मैंने थोड़ा सा मैंगो कस्टर्ड जो है वो डाला है। तो ये अब मैं बच्चों को डाल के दे रही हूँ। और फिर हम लोगों ने लंच जो है वो सवैयों का ही किया था। और आज टाइम जो सा हो चुका था, हमारा लंच टाइम जो था वो 3 से 4 के आसपास ही था, क्योंकि आज हमने जो सा ब्रेकफास्ट वो किया था 11 बजे। और उससे पहले हमने लाइट सा किया था, चावल ही हमने फिर खाए। और उसके बाद अब टाइम हो चुका है 4 o'clock। तो बारिश हो रही थी तो मैंने चाय बनाई थी। फिर मैंने कहा चलो बारिश में बैठ के साथ बारिश इंजॉय करते हैं, साथ चाय पीते हैं। और लाइट आज इतनी ज़्यादा गई है कि जो सी बर्फ़ है फ्रिज की वो मेल्ट हो चुकी थी। मैंने कहा चलो चाय पी के फिर मैं करूँगी साफ़, फ्रिज को साफ़ कर लूँगी। और जब मैं फ्रिज साफ़ करने लगी तो बच्चे जो से वो बर्फ़ निकाल के जो सी आइस जमी होती है वो सारी गिर गई थी फ्रीज़र में। तो फिर मैंने वो सारी उन्हें दी, तो उन्होंने ऐसे ही बाहर फेंकना शुरू कर दी और एक दूसरे के साथ मजाक कर रहे थे कि बर्फ़बारी हो रही है। और इस तरह आज का दिन मेरा गुजरा। होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक भी करें, जो नहीं हो सब्सक्राइब भी करें, और बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। तो मिलेंगे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।